ये है 315 SC 315 वेल्डिंग फ्यूजिंग वेल्डिंग मशीन 20 mm से लेके 315 mm तक की पाइप को जॉइंट करती है। और ये फुल्ली ऑटोमेटिक मशीन है, टच में है, ठीक है। ये टच पैनल है इसका पूरा, ठीक है। ये यहाँ पर एक बैक का बटन दिया हुआ है, एक वेल्ड का दिया हुआ है, इसको आप मैनुअल ऑपरेट कर सकते हो। ठीक है, यहाँ पर एक MCB दी हुई है, एक साइड में ये वाली जो है, इधर प्रोटेक्शन डिवाइस दी हुई है। मैं MCB ऑन कर रहा हूँ। ये 10 सेकंड डिले स्टार्ट होगी मशीन, क्योंकि प्रोटेक्शन डिवाइस लगी हुई है। यहाँ पर वोल्ट और एम्पेयर दोनों शो करते हैं, ठीक है। हाई वोल्ट आएगा तब भी कंट्रोल करेगी डिवाइस को, लो वोल्ट आएगा तब भी कंट्रोल करेगी। ये टच पैनल है, यहाँ से हम इसको ऑपरेट करेंगे। यहाँ पर वोल्ट शो हो गए हैं 39.5, इसको हम टच करेंगे तो यहाँ वोल्ट आ गए। यहाँ पर टच करेंगे तो उसको फ्यूजिंग टाइम 90 सेकंड में डाल रहा हूँ। यहाँ पर कूलिंग टाइम डालेंगे, मैं 10 सेकंड डाल रहा हूँ, ठीक है। ये हो गया, और यहाँ से इसको वेल्ड करेंगे। ये चल रही है मशीन। यहाँ पर वोल्ट और एम्पेयर शो कर रहे हैं। ये हमारा पतला लगा हुआ है, यहाँ पर वोल्ट शो हो गए हैं, यहाँ पर एम्पियर ले लिए, ठीक है। और यहाँ पर सेकंड चल रहे हैं हमारे 90 लगी है, तो यहाँ माइनस होते जा रहे हैं।